बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, कस्टमर जो होता है वो ऑलवेज राइट होता है। वो जब वर्कशॉप में आता है तो उसे कोई ना कोई इशू होता है उसकी गाड़ी का, तो आता है। अदरवाइज इतना टाइम निकाल के आना और गाड़ी चेक करवाना बड़ा मुश्किल होता है, फिर आके वर्कशॉप में टाइम देना। तो आज की जो वीडियो है वो है टोयोटा करोला ग्रैंडी 1.8 मैनुअल, उसके ऊपर है। इस गाड़ी में ये इशू है, ये हल्की हल्की मिसिंग कर रही है और कभी कभी पिक छोड़ती है। तो चली भी है 1,29,850 किलोमीटर, और इसका हम काम करेंगे, आपसे इसकी नॉलेज शेयर करेंगे और ताकि गाड़ी वाले भी ईजी हो जाए। और आप जब उस गाड़ी को देखेंगे, स्टार्ट करेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे गाड़ी में कुछ है ही नहीं है, बिल्कुल ना मिस फायरिंग आपको नज़र आएगी और ना ही कोई इशू आपको नज़र आएगा। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ कि आपने जब ऐसी गाड़ी आए तो पहले किलोमीटर स्कैनिंग कर लेनी है, जो कोड है उस पर काम कर लेना है। अगर कोड ना भी आए तो आपने कहाँ से शुरू करना है। तो देखिए वीडियो से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी मिलती रहे। तो देखें वीडियो। जी मैनुअल ट्रांसमिशन गाड़ी है और चली हुई है 1,29,850 और 13.4 की अभी दे रही है। और आइए फुल ट्यूनिंग के लिए, और एरर ही आ रहे हैं P104। एक भाई कहते हैं कि बगैर एरर के कोई मतलब सामने इंजन चैन ना आ रहा हो तो कोई एरर आते नहीं है, ये मेंटेनेंस एरर होते हैं। ये आपको लाजमी चेक करने चाहिए। अब इस गाड़ी का लाजमी फ्यूल फिल्टर गंदा होगा, चौक होगा। अगर आप स्कैन कर लेते हैं तो अच्छा होता है। तो शुरू करते हैं जी गाड़ी काम। पहले इसका ऊपर से टॉप कवर उतार लेते हैं और देखें टॉप कवर गिला हुआ है। देखें तो जो इसका टैपट कवर जैन है वो लीक है। तो टैपट कवर की तरफ से ही ऑयल आ रहा है, देख रहे हैं आप, अच्छा खासा ऑयल लीक हो रहा है। और गाड़ी वालों को बुलाया और बताया उनको कि ये लीक कर रहा है, तो वो कहते हैं ये जैन भी आप चेंज कर दें। अब पहला फॉल्ट तो देखें ना, ऑयल लीक है। अब दूसरा फॉल्ट जब हमने देखा है तो इसकी जो बॉटल है इसके अंदर कूलेंट ही नहीं है। अब ये भी गलत है, तो कूलेंट लाजमी चेक करना चाहिए गाड़ी का। खुदा न खास्ता कूलेंट कम हो जाए तो गाड़ी हीट अप हो सकती है। और जब हमने इसको एयर से साफ करने लगे हैं तो मट्टी हुई है। और अब गाड़ी वाले कहते हैं कि इसकी हल्की हल्की मिस फायरिंग है। तो हमने कहा पहले हम इसकी जो है ignition कोयल है वही चेक कर लेते हैं, तसल्ली कर लेते हैं कि ये किसी शार्ट तो नहीं है। तो हमने एक कोयल चेक की है तो कोई भी कोयल शार्ट नहीं है। ठीक है ना, आगे जाओ। ठीक है ये आपकी ऊपर कर रही है ना, शार्ट तो नहीं है, नहीं है ना। चलो अगर जेब लूज तो नहीं है, कह रहे कल मशीन कर रही थी। ठीक है, ओके है, ओके हाँ प्लग खोला, ठीक है। फ्यूल पंप आज फर्स्ट टाइम खुलेगा जी, इससे पहले ये नहीं खुला हुआ। प्लग जो है इसके ठीक है, इन्होंने चेंज कराए हुए हैं, गंदे है, साफ करके इनको लगा देंगे। और लगे भी उसकी ओरिजिनल है, देख रहे ओरिजिनल लगी हुई है साफ का। फिल्टर भी गंदा है तो थर्ड पार्टी भी गंदी है। ये है 2000, ये है 2000 वोल्ट, ठीक है ना। अभी ये चेक करेगा इसको 9000 वोल्ट पे। अगर ये स्पार्क प्लग ओरिजिनल है तो 9000 तक जाएगा और ड्रॉप नहीं करेगा वो। अगर ओरिजिनल ना हो तो ये ड्रॉप कर देता है। यानी किस तरह माशाल्लाह, ओके है ना, बेहतरीन। अभी क्या है, हम लोग स्पार्क प्लग की तरफ से फारग हो गए, ये ओके है और हम भी ओरिजिनल। ये इस तरह क्या होता है, प्लग डैमेज नहीं होता। और सबसे पहले प्लग खोलने चाहिए और प्लग लगा देने चाहिए वापस। और अगर प्लग लगाने में लेट है, जैसे कि नहीं आने हैं स्पार्क प्लग, और तो तब कोयलें जो है ना ऊपर लगा देनी है, अगर कोई चीज़ ना गिरे। ये जो चीज़ें हैं ना ये बहुत ज़रूरी है, गिर जाए तो बहुत बड़ी पत्ती है। हाँ बहुत कुछ होता है ना, कान हाथ तक कोई चीज़ गिर जाए, पेज गिर तो जाए। हाँ तो सेफ्टी पहले आप टाइट कर लेना इनको। थ्रॉटल बॉडी जो है ये काफ़ी गंदी है, कार्बन से भरी हुई है
इसको भी क्लीन करेंगे अच्छी तरीके के साथ, और जो एयर इनटेक है इसको बाहर निकालना पड़ेगा। तो एयर इनटेक के अंदर भी काफ़ी कार्बन है, इसको भी बाहर निकाल के इसको भी साफ़ करेंगे। तो खुल रही है, सारी खुल रही है। ये साथ भैया मतलब ठीक नहीं है ये पंप आ गया जी माशाल्लाह, फर्स्ट टाइम खुला आज ये पंप जो है फर्स्ट टाइम खुला है। 1,29,850 किलोमीटर चली हुई है गाड़ी, 1,30,000 का है। फिल्टर क्यों होगा? जी उस्ताद जी। क्या कर रहे हैं? ये तो पक्के बंद हो रहा है। इसी को करो साफ। फ्यूल इंजेक्टर के अच्छे खासे जो है ना वो गंदे हैं, इन्हीं को साफ करेंगे और चेक करेंगे। फ्यूल फिल्टर इसका बहुत गंदा था, और कैटलाइटिक भी इसका चौक होगा, मैं दिखाऊंगा आपको, वो भी गंदा होगा। और फ्यूल फिल्टर हम साफ़ कर रहे हैं, मजीद इसको साफ़ करते हैं। और अब देखें आप, इसका एयर इनटेक से ऑयल आ रहा है, देख रहे हैं एयर इनटेक से इसका ऑयल आ रहा है। तो एयर इनटेक जो है ये साफ़ भी करेंगे और पीसीबी वाल भी चेक करेंगे। तो ये मुकम्मल जो फ्यूल फिल्टर इसका है वो साफ़ हो गया, फिट हो गया मुकम्मल। इसको हम गाड़ी फिट कर लेते हैं, जो इसका फ्यूल प्रेशर चेक कर लेते हैं। और अल्ट्रासोनिक हो गए हैं जी फ्यूल इंजेक्टर, देखें बिल्कुल हो गए क्लीन। अब इनको मशीन के ऊपर टेस्ट कर लेते हैं और चेक कर लेते हैं। और मशीन के ऊपर हमने चेक किया है, इनका फ्लो बिल्कुल ठीक है, स्पेयर टेस्ट ठीक है, ली टेस्ट ठीक है, ये बिल्कुल ओके है। और अब आ जाए आप कैटलाइटिक किलोमीटर के ऊपर। कैटलाइटिक किलोमीटर ने बाहर निकाला है, ये आप देखें ये कितना चौक है, कुछ ही सुराख खुले हैं, बगैर सारा चौक है। ये अगर इतना ज़्यादा चौक हो तो हम लोग यूज़ करते हैं कैटा जेल यूज़ करते हैं हम इसमें, जो सही साफ़ करता है इसको। एक अलग किस्म है कैट वाश की, वो भी आपसे शेयर करेंगे जिससे हम इसको साफ़ करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा कार्बन है और अच्छा खासा कार्बन से भरा हुआ है ये। और हम खोल लेते हैं इसका ऑक्सीजन सेंसर 1 और ऑक्सीजन सेंसर 2 जो है, ऑक्सीजन सेंसर 2 ये भी देखें कार्बन से भरा हुआ है और सारे इसके सुराख बंद हैं। तो करते हैं साहब इसको कैटा जेल के साथ। ये जेल सी होती है, ये आप इसके पूरे कैटलाइटिक में डाल देंगे, एक एक सुराख में आप डाल देंगे, इस पैप के जरिए से हम करते हैं, जिस तरह हम आम कैट वाश करते हैं, डाल देंगे। और फिर ये आस्ता आस्ता देखिए बहुत ज़्यादा ये गाढ़ा लिक्विड होता है, ये आप इसके ऊपर डाल देंगे और कुछ देर के लिए इसको आप छोड़ देंगे, फिर ये सारे कैटलाइटिक को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेगा। थोड़ी देर आप कैटलाइटिक के अंदर इस जेल को रहने देंगे, उसके बाद आप इस तरीके से इसको ड्रेन कर लेंगे, फिर आप सिंपल पानी के साथ इसको वॉश कर लेंगे और हवा के साथ आप इसको साफ़ कर लेंगे। तो इस तरीके से कैटलाइटिक डैमेज भी नहीं होगा और साफ़ हो जाएगा। क्योंकि ये कैटलाइटिक बहुत ज़्यादा बंद होते हैं, उनके लिए हमने ये लिक्विड रखा हुआ है, ख़ासकर असर जो बहुत कम गंदे होते हैं हमने उसको कैट वाश लिक्विड से साफ़ कर लेते हैं। अब देखिए आप इसका एक एक सुराख खुल गया, एक एक सुराख खुल गया, और जहाँ जहाँ से कार्बन इसका था उस तरफ से देखिए वाइट बट हुआ है और जगह ब्लैक है, और बिल्कुल ये माशाल्लाह साफ़ हो गया। और ऑक्सीजन सेंसर जो 2 है ये हम लगा देते हैं, इसको टाइट कर देते हैं। ये आप देख रहे हैं ये एक मामूली चीज़ नहीं है, ये एयर सेंसर का जो रिंग है जिससे इस सेंसर की एयर को टाइट करता है, एयर लीक नहीं होने देता,
ताकि इसको एयर टेम्परेचर भी ठीक से शो करे और एयर प्रेशर भी ये सही ठीक करे शो करे, क्योंकि ये दोनों चीज़ें, ये एयर टेम्परेचर ही बताता है और एयर प्रेशर भी ये बताता है, एयर माफ सेंसर। इसका जो ये रिंग है ये बिल्कुल खुला हुआ है और इधर से एयर लीक हो रही है। जब भी ऐसा इशू आए तो आप रिंग लाजमी चेंज करें। अगर हम खाली इस पूरी गाड़ी का हमने काम किया है, एक ये रिंग चेंज ना करते ना, तो गाड़ी वालों को मज़ा ना ही आता, चलाने का और ड्राइव करने का मज़ा को ना आता। और ये छोटी छोटी चीज़ें लाजमी चेक किया करें। सारी फिटिंग माशाल्लाह मुकम्मल हो गई है, तो गाड़ी करते हैं स्टार्ट और चेक करते हैं कि कोई फ्यूल इंजेक्टर वगैरह लीक शीक तो नहीं है, कोई ग्रिप लूज तो नहीं है। एक दफ़ा रीचेक कर लेते हैं। सारा काम मुकम्मल करने के बाद आपने इस गाड़ी की थर्ड बॉडी जो है वो रीसेट लाजमी करनी, क्योंकि कोई एरर नहीं आ रहा, चेक कर लिया है। अब हमने इसको रीसेट लाजमी करना है। थर्ड लर्निंग में जाएंगे, गाड़ी को ऑफ़ करेंगे, स्विच को ऑन करेंगे। इस तरीके से आपने थर्ड बॉडी रीसेट करनी है, फिर गाड़ी करनी है आपने स्टार्ट। तो आरपीएम इसके स्टेबल हो जाएंगे। टोटा 91.8 की, चाहे मैनुअल है चाहे ऑटोमेटिक है। आप जब तक इस तरीके से थर्ड बॉडी रीसेट नहीं करेंगे इसकी स्कैनर के ज़रिए, आरपीएम इसके लो नहीं होंगे। और जब आप बैटरी की वायर उतारेंगे लगाएंगे तो भी तब भी इसके आरपीएम सही स्टेबल होते नहीं हैं। और आरपीएम जब तक स्टेबल नहीं होते, गाड़ी के शिफ्टिंग में और फ्यूल एवरेज में अच्छी नहीं होती, गाड़ी तंग करती है। तो माशाल्लाह गाड़ी का सारा काम मुकम्मल हुआ, गाड़ी बिल्कुल सबूत हो गई है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, नमाज पढ़ना टाइम कैम करें, दोष ही पढ़ें, तो हमें याद रखें। अल्लाह हाफिज़।